हवाई जहाज, अगर इंग्लिश में कहूँ तो एयरप्लेन, जिसका एवरेज वेट लाखों किलोग्राम में होता है। एक आम इंसान उसे अपनी जिंदगी में कभी खींचने का नहीं सोच सकता, क्योंकि इतना बड़ा काम करने के लिए बहुत ज्यादा विल पावर चाहिए होती है। लेकिन कहाँ से लाए भाई इतनी मेंटल और फिजिकल ताकत? हाँ, काफी लोग हैं जिनके पास इतनी मेंटल और फिजिकल पावर है और उन्होंने इस काम को अंजाम भी दिया है। काफी लोग हैं जिन्होंने एक एयरप्लेन को अपनी पावर के बलबूते खींचा है। लेकिन क्या आपने कभी किसी को अपने बालों से प्लेन को खींचते हुए देखा है? मेरे हिसाब से तो नहीं देखा होगा, लेकिन भाई ऐसा असलियत में हुआ है। एक शख्स है जिसने ये काम कर दिया, जी हाँ, और वो है रामासामी लेचिमाना। रामासामी मलेशिया से हैं और उन्होंने ये काम 1990 में करा था। उन्होंने अपने बालों से, जी हाँ, बालों से कुआलालंपुर में पार्क्ड एक बोइंग 737 एयरक्राफ्ट को 17 मीटर 56 फीट तक खींच दिया। और रामासामी की यही एबिलिटीज उनकी बेटी को मिल गई थी, क्योंकि उनकी बेटी ने 2002 में ही अपने बालों से एक ट्रक को खींच दिया था। माइंड ब्लोइंग यार। वैसे उनको दर्द नहीं हुआ होगा इतनी भारी चीजों को अपने बालों से खींचने में, पर भगवान ने उनको एबिलिटी दी है तो कुछ तो हो गई ना भाई। मेरे अंदर कोई टैलेंट नहीं है यार। चलो चलता हूँ, बाय।